अंडे को तल के खा लेता हूँ। हाँ हाँ, बहुत टेस्टी लगेगा। हाँ, एक कर क्या रहा है? ए रुक जा, इधर देख, मोबाइल में क्या दिखा रहा है भाई। एक अंडे को लेता है और उसमें कोका कोला मिक्स करके देख कैसे जेली बन जाता है। चल, हम लोग के पास भी तो बहुत सारे अंडे हैं, चल हम लोग भी ट्राई करते हैं। ये अंडे को धीरे से रख भाई, नहीं एक नहीं 4-5 ठो दे, नहीं तो नहीं होगा। ठीक बोला तूने, 4-5 ठो ही दे देता। तू चौधरी मत बन और कोका कोला को इसमें ढाल। चल, बहुत काम हो गया आज, थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं दोस्तों। अब क्या ये होगा ये जानने से पहले, अगर आप पैसे से ज्यादा माँ को प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो कमेंट कीजिए। भैया देख कैसे जेली टाइप बन गया। हाँ सच में तो बन गया, वाह।